पता क्या हुआ था, जब ऐसा हुआ कि वो क्रैश, मुझे ऐसा लगा क्रैश होने वाला है, तो मैंने ऊपर ऑनलाइन सोचा कि घर वालों को मैसेज लिख दूं भाई। फिर मैंने सोचा यार क्या मैसेज लिखूं, डिलीवर तो होगा ही नहीं। दोस्तों, एलिफ शादाब जिस प्लेन में बैठे थे उस प्लेन का इंजन फेल हो गया। जी हाँ दोस्तों, एलिफ शादाब ने आज के ब्लॉग वीडियो में उनके साथ में एक ऐसा इंसिडेंट हुआ जिसको लेकर के उन्होंने बताया कि वह एक एयर इंडिया के प्लेन में बैठ करके शायद मुंबई वगैरह जा रहे थे, लेकिन जैसे ही दिल्ली से वह प्लेन उड़ता है तो उसके कुछ 30 मिनट के अंदर ही उस प्लेन का जो इंजन है वो फेल हो जाता है, जिसके बाद उस प्लेन को वापस से वहीं पर लैंड किया जाता है। और इसी बीच प्लेन के अंदर के जो पैसेंजर थे उनकी सबकी हालत खराब हो गई थी। एलिस ने क्या कहा मैं आपको दिखाता हूँ, आप देखिए। आज जिस फ्लाइट में बैठा था वो फ्लाइट का एक इंजन ऑफ हो गया, देखो नहीं पता लगी। अरे हाँ, माँ कसम मम्मी का एयर इंडिया न्यूज आ रखी है, पढ़ो। देखो एक ये देखो मैंने जो भेजी न्यूज दिखा, मम्मी कसम, ये देखो Oh my God! और इसकी तभी तो लेट हो गया। तभी तो लेट हुआ ना, आज मैं लेट नहीं आया। तुम्हारी फ्लाइट डिले हुई बोला किसी ने? डिले, रात की 3 बजे की फ्लाइट थी मेरी। मैं भी बता देता हूँ सब, 1 घंटे। चलो मैं बता ही देता हूँ सबको स्टोरी। भाई रात को 3 बजे की मेरी फ्लाइट थी, 3:20 की। वो डिले हुई फॉग के चक्कर में, और सुबह उड़ी वो 6:30 बजे। ठीक है, 6:30 बजे उड़ गई। मैं अपने सो गया था एयरपोर्ट्स लगा के, तभी उन्होंने बोला कि ऐसे ऐसे भाई इंजन फेल हो गया, एक इंजन फेल हो गया। ये अनाउंस किया उन्होंने? नहीं, उन्होंने बोला टेक्निकल एरर है, पर वो पता लग गया, एयर होस्टेस ने बताया। तो डिले फ्लाइट में ऊपर नहीं थे ना जब फेल हुआ? नहीं अरे ऊपर चल रही थी हवा में, ऊपर उड़ रही थी हाँ, वो उड़ रही थी। Oh my God! तो फिर मैंने, वो कह रहे इंजन फेल हो गया, अब वापस इमरजेंसी लैंडिंग है, उतारनी पड़ी, दिल्ली ही वापस जानी और है। हिल रही थी फ्लाइट। और मतलब टर्बुलेंस हुआ, मुझे लगा क्रैश हो गई। अब अपने जूते वूते बांध लूं मैं और कूदूंगा, मतलब एक थोड़ी सी बच रही होगी तो क्या पता मैं वो आदमी बन जाऊं जो बच जाता। इसने सोचा भी कि मैसेज कर दूं। तुम इमरजेंसी बैठे थे क्या? इमरजेंसी नहीं, मैं तो पहली सीट पर बैठा था। तो हम वापस लैंडिंग हुई, एक इंजन फेल हो गया। फिर न्यूज आ गई उसकी, तो भाई बोइंग था, बोइंग 777, जो सब लोगों को बता रहा हूँ। बोइंग फ्लाइट्स बंद कर दो। मत करो, एयरबस इज स्टिल बेटर, और एयर इंडिया की तो बात ही मत करो। तो अपन गलती तुम्हारी है एक्चुअली। तू ट्रेन से ट्रेवल कर। बोइंग बहुत पुरानी वो है, बहुत पुराने एयरक्राफ्ट हैं उसके बोइंग के, तो बोइंग को अवॉइड करो भाई। आई कांट अलाउ यू। जो लंदन वाली अहमदाबाद में क्रैश हुई थी ना, जो अहमदाबाद में क्रैश हुई थी, वो बोइंग की हुई थी। जितनी क्रैशेज हो रहे हैं वो सब बोइंग के हो रहे हैं। भगवान की दया से मैं बच गया। पता क्या हुआ था, जब ऐसा हुआ कि वो क्रैश, मुझे ऐसा लगा क्रैश होने वाला है, तो मैंने ऊपर ऑनलाइन सोचा कि घर वालों को मैसेज लिख दूं भाई। फिर मैंने सोचा यार क्या मैसेज लिखूं, डिलीवर तो होगा ही नहीं। बट जब प्लेन नीचे आ जाता तब तो डिलीवर हो जाता। अरे तब तक नेटवर्क पकड़ लेती। फोन में आग लग जाती ना। अरे नहीं, कभी किस्मत फोन रह जाता। तो मैं आलसी हो गया था, और भाई हल्ला मच गया लोगों का। पहले तो मैं एयरपोर्ट लगा के पड़ा हुआ, पैनिक मच गया उधर एयरक्राफ्ट में। माँ कसम, देखो फ्लैशेज आए थे, कुछ भी ना आया। अच्छा। और तुम उसके बाद किधर लैंडिंग किधर हुई? दिल्ली वापस। वो उड़ी दिल्ली से, फिर वापस घुमा ली उनने, दिल्ली वापस आ और गई। ये कितने देर बाद हुआ? आधे घंटे बाद। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।